I hope you all are doing good. So let's start our today's video. और हमारा आज का सब्जेक्ट है इंग्लिश. ओके, हमारा आज का क्या सब्जेक्ट है? इंग्लिश. लास्ट टाइम हमने लेटर एम याद किया था. ठीक है, याद है ना आपको? लास्ट टाइम हमने लेटर एम याद किया था. एम्मा मैंगो. याद है आपको? एम्मा मैंगो. और आज हमने क्या सीखना है? लेटर एन. ठीक है, आज हमने क्या सीखना है? लेटर एन. ओके, लेटर एन. इसे क्या कहते हैं? एन. ठीक है, एम के बाद आता है एन. कैपिटल एन एंड हेयर स्मॉल एन. ओके, कैपिटल एन, बिग एन एंड स्मॉल एन. ओके, नाउ ट्रेस इट विद योर फिंगर. अभी जैसे मैंने ट्रेस किया वैसे ट्रेस करें. यस यस यस, वेरी गुड, यू आर सो वंडरफुल. ओके, हियर वी हैव एन, लेटर एन. ठीक है, कैपिटल एन, स्मॉल एन, बिग एन, स्मॉल एन. ओके, एंड व्हाट्स द साउंड ऑफ एन? एन का साउंड क्या है? लेट मी टेल यू. द साउंड ऑफ एन इज न. व्हाट? द साउंड ऑफ एन इज न. द साउंड ऑफ एन इज न. Okay, we repeat it at 5 times. The sound of n is n. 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 Very good. So, letter n and the sound of n is, अभी मैंने बताया है आपको. The sound of n is great. The sound of n is n. Okay, and what's this? ये क्या है? N net. N net. क्या है ये? Net. Okay, N net. N net. Very good. Next क्या है हमारे पास? N nest. N nest. N nest. चिड़ियों का घोंसला होता है ना, घोंसले को हम नेस्ट कहते हैं. ठीक है, N nest. N nest. ओके, N nest. वेरी गुड. नेक्स्ट, वाओ, N necklace. N necklace. N necklace. N necklace. N necklace. ओके, आपकी मदर पहनती होंगी ना नेकलेस. ठीक है, N necklace. ठीक है, N necklace. नेक्स्ट क्या है? ये तुम्हें पता है. N nose. N nose. N nose. N nose. N nose. वेरी गुड. सो हम लोग रिपीट करते हैं. ठीक है, लेटर एन. क्या है ये? लेटर एन. कैपिटल एन एंड स्मॉल एन. ओके, कैपिटल एन, स्मॉल एन, बिग एन, स्मॉल एन. वेरी गुड. ओके, लेटर एन. ठीक है, एम के बाद आता है लेटर एन. एंड व्हाट्स द साउंड ऑफ एन? What's the sound of n? The sound of n is n. The sound of n is n. ठीक है, मेरे साथ बोलें. The sound of n is n. The sound of n is n. Very good. N क्या है ये? N nest. N net. क्या है ये? N net. N net. N net. वेरी गुड. ये क्या है? N nest. N nest. N nest. नेक्स्ट क्या है?
N necklace, N necklace, N necklace. And the last one is N nose, N nose, N nose. Very good. Now it's your turn. ठीक है, अभी आपने मुझे बताना है. ठीक है, so tell me what's this? ये क्या है? What's this? Great. N. And here we have capital N and small n. Okay, capital N, small n. ठीक है, and what's the sound of n? अभी मैंने बताया है, मुझे जल्दी से बताएं. What's the sound of n? The sound of n is great. The sound of n is na. The sound of n is na. Very good. So n, ये क्या है? What's this? ये क्या है? n, क्या है ये? n. Very good. N nose, N nose. And next, ये क्या है? N, N, ये क्या है? जल्दी से बताएं. N net. Very good. N net. Next क्या है? चलिए ये भी बताइए क्या है? N, N nest. Very good. You are so wonderful. N nest, N nest. Great. Next, ये क्या है? N, क्या है ये? N necklace, N necklace, N necklace, N necklace. Very good. So हमारी वीडियो ख़त्म हो गई है. ठीक है, हमने सारा अल्फ़ाबेट एन याद कर लिया है, हमने उसका साउंड सीख लिया है, हमने उसकी पिक्चर्स देख ली हैं कि एन से क्या क्या बनता है. ठीक है, तो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे. तब तक आपको याद है ना आपने क्या करना है? तब तक आपने हैंड सैनिटाइज़र यूज़ करना है, मास्क वेयर करना है, हैंड वॉश करने हैं और आपने सोशल डिस्टेंस रखना है. ठीक है, और आपने अच्छा पढ़ना है, घर पर ज़रूर प्रैक्टिस करना है. ठीक है, जो भी मैं पढ़ाती हूँ आप डेली ज़रूर प्रैक्टिस किया करें घर पर. ठीक है, और आप बाकी जो लेसन्स होते हैं उनको रिवाइज भी किया करें और आपने अपनी मम्मा की बात माननी है, सबसे प्यार से रहना है. ठीक है, सबसे अच्छा रहना है. तो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे. तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़. बाय बाय. गॉड ब्लेस यू. स्टे सेफ, स्टे होम, स्टे ब्लेस्ड. बाय.